स्वप्न साऱ्यांचे स्वप्न घराचे पूर्ण करणार आर्श रेसिडेन्सी नेरळ रेल्वे स्टेशन पासून हाकेच्या अंतरावर सुरू असलेला गृह प्रकल्प दर्जेदार बांधकाम अत्याधुनिक सुविधा उत्तम कनेक्टिव्हिटी निसर्गाच्या कुशीत पर्यावरणपूरक पूरक गृह प्रकल्प म्हणजे आर्श रेसिडेन्सी आपले स्वप्न साकारण्यासाठी आजच घर बुक करा आर्श रेसिडेन्सी नेरळ मध्ये अधिक माहिती आणि संपर्क कर्जत ॲडव्होकेट बार असोसिएशनच्या माध्यमातून कर्जत न्यायालय येथे वकिलांसाठी नवीन फौजदारी कायदेविषयी मार्गदर्शन शिबिर आयोजित करण्यात आलं होतं याला वकिलांनी मोठ्या संख्येने हजेरी लावून स्फूर्त प्रतिसाद दिला या शिबिरात मार्गदर्शन करते हायकोर्ट आणि सुप्रीम कोर्टचे ज्येष्ठ वकील अॅडव्होकेट महेश वासवाणी यांनी मार्गदर्शन केलं यावेळी कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी व्यासपीठावर बार असोसिएशनचे अध्यक्ष अॅडव्होकेट तुषार भवारे उपस्थित होते भारतीय न्याय संहिता दोन हजार तेवीस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता दोन हजार तेवीस आणि भारतीय साक्ष अधिनियम दोन हजार तेवीसचे नवीन फौजदारी कायदे हे तीन नवीन फौजदारी कायदे एक जुलैपासून लागू झालेत हे कायदे भारतीय दंड संहिता आय पी फौजदारी प्रक्रिया संहिता आणि भारतीय पुरावा कायदा यांची जागा घेतली आहे यावर शिबिरात वकिलांना नवीन कायद्याचे मार्गदर्शन करण्यात आले होते तसेच इतर कायदेविषयक मार्गदर्शन करताना कायद्यातील नियमानुसार पोलिसांनी कशी कार्यवाही करावी या गोष्टींची माहिती देण्यात आली पोलीस तपासातील येणाऱ्या समस्यांवर कायदेविषयी सखोल माहिती व बारकावे यावर प्रकाश टाकण्यात आल्याचं मार्गदर्शन करते हायकोर्ट आणि सुप्रीम कोर्टचे ज्येष्ठ ॲडव्होकेट महेश वासवाणी यांनी केले याच सोबत पोलिसांना या नवीन कायद्यातून पॉवर देण्यात आले असून पब्लिक आणि वकिलांना कुठली अडचण येणार नसून प्रश्न करणारे आणि भ्रष्टाचारी शासकीय अधिकारी यामुळे अडचणी देणार आहेत असं देखील सांगण्यात आलं या नवीन कायद्यात वकिलांना इलेक्ट्रॉनिक पुरावे देखील शोधण्यात माहीर होण्याची गरज भासणार आहे म्हणून मार्गदर्शन करण्यात आलं दरम्यान एखाद्या घटनेस्थळी पोलीस पंचनामा करताना खोटे साक्ष उभी करत होते मात्र आता त्यांनाही व्हिडिओ पुरावे द्यावे लागणार आहेत सीबीआय सारखे उच्च अधिकार पोलिसांना देण्यात आलेत एखाद्याकडे अवैध संपत्ती कमावलेली असेल तर पोलिसांना त्याची माहिती मिळवण्यासाठी अधिकार प्राप्त झालेत अशा अनेक मुद्द्यांवर मार्गदर्शन करण्यात आले यावेळी कर्जत वकील बार असोसिएशनचे अध्यक्ष तुषार भवारे उपाध्यक्ष मनोज क्षीरसागर ज्येष्ठ वकील राजेंद्र निगुडकर यांसह कर्जत बार असोसिएशनचे अन्य सदस्य वकील उपस्थित होते नवे तीन आहे ये तीनों कानून बहुत ही बड़े पैमाने पर पुलिस को बेशुमार पावर दे दिया है साथ साथ में इसमें कुछ प्रिकॉशंस भी लिए गए हैं कि पब्लिक और वकीलों को तकलीफ नहीं होगी और करप्ट ऑफिसर या करप्ट गवर्नमेंट सर्वेंट को बहुत तकलीफ हो सकती है वैसे सेक्शन लाए गए हैं और आज का जो लेक्चर था मेरा यहाँ पर कल्चर बार एसोसिएशन के वकीलों ने लाइट चली गई थी पंखे नहीं थे पसीने बह रहे थे फिर भी इन्होंने पूरा रूम पैक करके पूरा डेढ़ घंटा करीबन चुना है तो इससे मेरे को बहुत अच्छा लगा और इसमें फ़ायदा ये है कि नए कानूनों में 50-60 परसेंट जो केसेस चलेंगे वो एविडेंस एक्ट के आधार पे चलेंगे नए कानूनों में इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस पे चलेंगे और इसके लिए वकीलों को इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस पे माहिर बनना पड़ेगा बहुत जल्द दूसरा ये कि पुलिस को जो पंचनामे बनाते थे आज तक केसेस में हमने देखा होगा कि में अक्सर घटना स्थल पर नहीं बनाए जाते हैं और क्रॉस में ये सामने आ जाता था कि पंचनामा गलत है और उस पर कई केस छूट जाते हैं तो ये नकली पंचनामों की दुकान बंद हो जाएगी और अभी असली पंचनामे ही चलेंगे क्योंकि वीडियोग्राफी कंपलसरी दी है पंचनामों की एक और सेक्शन लाया है जो बहुत पावरफुल सेक्शन दिया पूरे वर्ल्ड में या सी या ई या तो ए के पास पावर नहीं है जो ऑर्डनरी पुलिस स्टेशन को दिया है वे बी एम एस एस में वन जीरो सेवन फाइव सेक्शन है जिसमें पुलिस को जांच में अगर पता चला कि किसी की अवैध रूप से संपत्ति जमा की गई है तो पुलिस उसको कोर्ट में जाके बिगर नोटिस दिए सामने वाले को कोर्ट की परमिशन लेके प्रॉपर्टी को इमोबल प्रॉपर्टी चाहे वो फाइव स्टार होटल रहे चाहे फ्लैटों का प्रोजेक्ट रहे चाहे पाँच छः प्रोजेक्ट रहेंगे वो तुरंत अटैच कर सकती है सामने वाले को जानकारी दिए बिगर ही आज तक ऐसा पावरफुल कानून पूरे वर्ल्ड के किसी पुलिस के पास नहीं है यहाँ पर ईडी सीबीआई पीएमएलए बी या तो यू या एम या एम इन कानूनों में भी कानूनों में भी ऐसा कोई सेक्शन नहीं है कि आरोपी की कोई भी केस में जांच हो रही है और उसका उस केस में चीटिंग का संबंध नहीं भी हो लेकिन प्रॉपर्टी उसकी अगर कोई गलत तरीके से जमा की हुई सामने आ गई तो उसकी अटैचमेंट कोर्ट को समाधान पूर्वक अर्जी देगा ऑफिसर कि अगर ये अटैचमेंट के बारे में नोटिस देंगे तो वो प्रॉपर्टी एलिनेट कर देगा बेच देगा या उसको किसी और के हवाले कर देगा या कोई कोर्ट का ऑर्डर ले आएगा तो इसके लिए उसको न जानकारी देते हुए एक्स पार्टी ऑर्डर ले सकता है पहले दिन इतना बड़ा पावर है ये दो चार महीने लगेंगे पुलिस को इम्प्लीमेंट करते लगाते हुए और ये सारी कार्रवाइयाँ जो है ये सारी की सारी कार्रवाइयाँ ये एम एम कोर्ट में चलेगी और ये बहुत बड़े पैमाने पर वकीलों का प्रैक्टिस में परिवर्तन आने वाला है और अगर जो वकील लोग थोड़ा एविडेंस का जो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस पे ध्यान ज़्यादा दे देंगे तो मेरे को नहीं लगता है कि सरकारी वकील यहाँ के वकीलों के सामने टिक पाएंगे और ये अलग एक और सेक्शन है जिसमें 60 डेज और तो 90 डेज कस्टडी कर दी है 187 एटी सेवन है बी एन एस एस का उसमें ऐसा है कि 187 सेक्शन में जो ऑर्डनरी क्राइम्स है उसमें 60 डेज तक पुलिस कस्टडी है और जहां पर 10 या 10 साल से अधिक की सज़ा है तो उसके लिए 90 दिन की पुलिस कस्टडी का, का प्रावधान है और उसके लिए भी वकीलों को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी बेल के समय और ट्रायल भी ऐसा है कि तारीखें जल्दी तारीख पे तारीख मिलना मुश्किल हो जाएगा अगर विटनेस आया तो दो ही एडजस्टमेंट मिलेंगे और वकील दूसरे कोर्ट में बिजी है वो बहाना नहीं चलेगा ऐसा भी सेक्शन में लिखा है और ये तारीखें जल्दी चलने लगेगी और कोर्ट के ऊपर भी है कि के रेप केसेस वगैरह को जल्दी चला के खत्म दो महीने में ही तो ये विक्टिम्स और कंप्लेंट्स के लिए बहुत अच्छा कायदा आया कायदेगा झालेलं आहे सर्व सदस्य आहेत त्यांना दिलेले आहेत खरंच हा कायदा अस्तित्वात आल्यानंतर पहिल्यांदाच सर या ठिकाणी आले आणि खूप चांगलं असं लेक्चर दिलं त्याबरोबर त्या काय नवीन कायद्याच्या नोट्सही आम्हाला सर्वांना दिले आणि त्याबद्दल सर्वांचं या ठिकाणी मनापासून कौतुक अभिनंदन आणि आभार या ठिकाणी सरळ आणि आश्वासन दिलेलं आहे तुम्हाला जर काही आवड आहे